नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं आदित्य रॉय एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। शायद आपको पता हो कि बिहार में अभी क्या सिचुएशन चल रहा है और शायद आपको नहीं भी पता हो। और अगर नहीं पता हो तो इसमें कोई चौंकने वाली बात नहीं है, क्योंकि हमारे देश की न्यूज मीडिया हाउसेस को पता नहीं है। तो आपको अगर पता नहीं हो तो इसमें कोई गुरेज और कोई शर्म की बात नहीं है। मैं बिहारी हूं, इस बात का मुझे गर्व है और इस बात का मुझे शर्म भी है। मुझे इस बात का गर्व तब होता है जब हम बिहारी खड़े होते हैं एक साथ, एक पैरों पे, केरला फ्लड के लिए, चेन्नई फ्लड के लिए, असम फ्लड के लिए और बहुत सारे ऐसे सिचुएशन जो देश में घटित होती है उसके लिए हम खड़े होते हैं। हम लोगों ने हर स्टेट को हेल्प पहुंचाया है। बहुत ज्यादा फैक्ट और ट्रूथ है, पेनफुल ट्रूथ है जो मैं आज एक्सपोज करने जा रहा हूं कहीं ना कहीं। और मुझे इस बात का शर्म तब होता है कि मैं बिहारी हूं जब पूरे देश के लोग और बाकी जितने भी स्टेट्स हैं, इंक्लूडिंग ऑल 29 स्टेट्स और 20th स्टेट वॉट एवर इट इज, अगर वो बिहार को इस तरीके से इग्नोर करते हैं, जहां पे पिछले 3 दिन से या 4 दिन से लगातार बारिश के कारण से पटना शहर जो कि कैपिटल सिटी है ऑफ बिहार, राजधानी है, वो पूरा डूब चुका है और उसमें कई लोग मारे जा चुके हैं। पर इस बात का खबर कहां है? मीडिया हाउसेस को इस बात की पड़ी कहां है? मीडिया हाउसेस का आप रिपोर्ट उठाकर देख लो, पिछले 4 दिनों में आप आज तक इंडिया टुडे का रिपोर्ट उठाकर देख लो क्या हुआ है। पिछले 3 या 4 दिनों में बस यही चल रहा है, मोदी इज द फादर ऑफ इंडिया। आई डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ रबिश थिंग दे आर टॉकिंग अबाउट ऑन न्यू चैनल्स एंड ऑन द प्राइम टाइम, 9 बजे का टाइम जो सबसे इंपॉर्टेंट टाइम होता है, वहां पे क्या चल रहा है। क्या उनको नजर नहीं आता कि बिहार में भी कुछ सिचुएशन कुछ हो रहा है, जहां पे मासूम लोग मारे जा रहे हैं, जहां पे बेघर होते जा रहे हैं लोग, जो पॉश इलाका है वहां से भी लोग बेघर होते जा रहे हैं। गरीबों की तो हालत आप छोड़ ही दो, क्योंकि गरीब की बात कौन करता है, आखिर फुर्सत किसको है। मैं एग्जांपल लेना चाहता हूं सबसे पहले सुशील कुमार मोदी का। को पता होगा उप मुख्यमंत्री साहब हैं बिहार के, और आपको पता होगा कि उनकी पॉलिटिक्स कैसे चमकी थी। याद कीजिए कुछ टाइम पहले का बात, जब लालू का जमाना था, हाँ वही या कथा कथित जंगल राज दौर का मैं बात कर रहा हूं। उसी राज में जब चुल्लू भर पानी बारिश होती थी, जब थोड़ी सी बारिश होती थी 30 mm 20 mm, उसी बारिश में सुशील कुमार मोदी जी अपने पॉलिटिक्स को चमकाने के लिए रोड पे जाके पानी में धरना देते थे। और आज वही सेम सुशील मोदी जी, छोटे मोदी जी, हमारे बिहार के उप मुख्यमंत्री साहब, आज उनको एनडीआरएफ टीम वालों ने रेस्क्यू किया है। विडंबना देखिए, आयरनी देखिए, इस बात को देखिए कि सरकारें कहां हैं आखिर। अभी तक किसी भी तरह का ऑफिशियल इंस्टाग्राम, ट्विटर हैंडल या फिर सोशल नेटवर्किंग पे कोई कमेंट नहीं आया हमारे प्रधानमंत्री श्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का। बहुत बहुत आपका स्वागत है, आप अमेरिका से लौट कर आए। अमेरिका में आपने बहुत अच्छा भाषण भी दिया, सब बढ़िया से, बहुत अच्छा है, इंडिया में सब अच्छा है। आपने छोड़ो इकोनॉमी की बात, कौन करता है भाई, अभी तो बिहार की बात कर लेते हैं। इकोनॉमी की बात करोगे तो आप तो फिर बात ही नहीं करोगे, आपके प्रवक्ता नहीं बात करते हैं तो आप क्यों बात करोगे। खैर, तो आप वापस आते हैं, आपका बहुत स्वागत। लेकिन क्या आपको नजर नहीं आता कि बिहार में भी कुछ हुआ है? मासूम लोग मारे जा रहे हैं। रिक्शा वाले का वीडियो वायरल हुआ, मैं देखा था यार। I was crying from inside. It was like goosebumps for me. लेकिन मोदी जी को कहां पड़ी है? आपकी 32 सीट्स, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, 40 में से 32 सीट्स शायद भाजपा की है और नीतीश कुमार जी की है, पर उनको फिर भी समझ में नहीं आता। 40 सीटें होती है लोकसभा की। अगर आपको पॉलिटिक्स की बात ही करना है तो पॉलिटिक्स के न्यूमेरिकल से भी आप अगर हिसाब लगा लिए होते तो शायद आप बिहार के लिए एक ट्वीट करते। साहब, शर्म आनी चाहिए उन सब लोगों को। मैं बहुत बड़ा एक आई विटनेस हूं। मैं खुद चेन्नई फ्लड के लिए रोड पे बेक किया था और लोगों से क्राउड फंडिंग करके हमने अपने इंस्टीट्यूट के थ्रू पैसा ट्रांसफर कराया था वहां पे। अरे छोड़ो ये सब बात तो कुछ देर के लिए भूल जाओ। पेटीएम वाले आप क्यों बायस और अनबायस क्यों कर रहे हो भाई? ये सब पेटीएम वाले बिहार के लिए पोर्टल नहीं बना सकते। आयरनी देखो आप, चेन्नई फ्लड जब आती है तो आप पेटीएम वालों को सब कुछ दिखाई देता है, पेटीएम वाले पोर्टल बनाते हैं, और वही बिहार वाले जितने भी छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट यूनियंस हैं, कारगिल चौक पे, गांधी में वही जहां पे पानी पूरा भरा हुआ है मौर्या के सामने, और वहां पे जाकर कारगिल चौक पे लोग कैंडल मार्च और पता नहीं क्या क्या नहीं करते हैं। और आज आप देख लो, ना कोई पेटीएम वालों की पड़ी है। मेरे पास कुछ रिपोर्ट्स है,
आप आज तक का हेडलाइन पिछले 3 दिन का उठाकर देख लो, कहीं भी जिक्र नहीं हुआ है। मैं प्राइम टाइम की बात कर रहा हूं, जो 9 बजे वाली टाइमिंग होती है उस टाइम की बात कर रहा हूं। उस टाइम पे कहीं भी 2 दिन पहले जिक्र नहीं किया गया कि पटना में क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। मोदी का कोई ट्वीट नहीं है। नीतीश कुमार का स्टेटमेंट आप देखोगे और सुनोगे तो चौंक जाओगे। ये एक प्राकृतिक आपदा है और इसमें लोगों को संयम बरतना चाहिए। शायद यही स्टेटमेंट है नीतीश कुमार का मोटा माटी, जो मुझे पता है और जो मैंने देखा है। माननीय मुख्यमंत्री जी, हमें पता है कि ये नेचुरल और डिजास्टर और पता नहीं या सब ऐसे ही होता है, नेचुरल कैलेमिटीज है, लेकिन क्या आप इसके लिए तैयार थे? पहले से आपने तैयारी करी थी? आपकी एक सरकारी बोट नहीं है भाई साहब, एनडीआरएफ वाले रेस्क्यू करें, लोग घर से खुद बोट बनाकर निकल रहे हैं। सिचुएशन यहां तक आ गया है। और सुशील मोदी जी, छोटे मोदी जी, उप मुख्यमंत्री साहब, उन्होंने क्या किया, उनकी रेस्क्यू हुई एनडीआरएफ वाली टीम से और उसके बाद वो निकलकर ट्वीट करते हैं कि पेशेंस होना बहुत जरूरी है, आप सबको रेस्क्यू किया जाएगा। और मैं जब फोटो फर्स्ट टाइम देखा था तो मुझे लगा कि शायद ये रेस्क्यू के लिए बाहर आया है, शायद लोगों से मिलने आया है, लेकिन नहीं, मैं तो गलत था। मैं देखा कह रहे ये तो खुद रेस्क्यू होकर बाहर आ रहे हैं, इनकी जान की लाले पड़ी हुई थी। खैर, स्टूडेंट की बात कर लेते हैं। और मैं एक पॉलिटिकल लीडर का नाम लेना चाहूंगा, श्री पप्पू यादव, जो शायद इस बार लोकसभा इलेक्शन में हार भी चुके हैं, हारे हुए कैंडिडेट है इनफैक्ट। और डिस्पाइट दैट उन्होंने इस चीज को जरूरी समझा। वो एनडीआरएफ की नाव लेकर वो घर घर जाकर लोगों को उन्होंने निकाला। प्लस में स्टूडेंट को पैसे डोनेट किए कि आपको कहीं भी जाओगे तो आपको टिकट मांगा जाएगा, आपको बसेस पे प्रॉब्लम होगा तो उसके लिए आप 100 रुपए 50 रुपए ले लो। ये एक चीज मुझे देखा जो कहीं ना कहीं लीडरशिप क्वालिटी को एक्सप्लेन करता है। और बाकी आप कहीं पे देख लोगे तो कहीं कुछ नहीं है। मेरे पास रिपोर्ट थे, मैं आपको बता दिया। और मुझे इस बात की पड़ी है कि भाई अब किसी से आप एक्सपेक्ट करना बंद कर दो, अगर आप बिहारी हो तो, क्योंकि किसी को फर्क नहीं पड़ता, किसी को फर्क नहीं पड़ता। और मुझे इस बात का दुख होता है कि आखिर बिहार को आप इग्नोर क्यों कर रहे हो। ये एक ऐसा स्टेट है जो आपको 40 सीट्स देता है लोकसभा में। पॉलिटिकली अगर आप बात करो तो, क्योंकि पॉलिटिक्स सब देखते हैं, मुझे समझ में नहीं आता पर्सनल लेवल पे कि आखिर क्यों ऐसा होता है। अभी तक किसी स्टेट के, ना चेन्नई ना केरला, क्योंकि चेन्नई केरला से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, हमने भी आपको किया था। ऐसा नहीं है कि हेल्प के बदले में हेल्प चाहिए, बट अगर सिचुएशन खराब हुई है तो उस सिचुएशन में आपको शायद कुछ मदद करना चाहिए था। लेकिन अभी तक ऑफिशियली कोई कमेंट, कोई ट्वीट, कुछ नहीं है चीफ मिनिस्टर्स और कहीं से नहीं है। सो कोई नहीं। और आप जहां कहीं भी फंसे हुए हैं बिहार के लोग, आप सब प्लीज अपने आप कुछ सिचुएशन या कुछ सोल्यूशन ढूंढ लीजिए। आप गवर्नमेंट पे प्लीज डिपेंड ना रहिए, क्योंकि गवर्नमेंट आपके वेलफेयर के लिए बिल्कुल भी नहीं है। और न्यूज चैनल्स पे आप भी भरोसा मत कीजिए कि वो लोग आपको कवर करने आएंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं होना है, क्योंकि उनके पास हेडलाइन चल रहा है भाई इमरान खान के घर में क्या हो रहा है, इमरान खान की बेगम क्या कर रही है, कथा कथित तौर पे इमरान खान जी के ट्वीट क्या हो रहा है। इन सब चीजों को लेकर भारत और पाकिस्तान में रिलेशन कैसा होने जा रहा है, मोदी और डोनाल्ड ट्रंप में क्या रिलेशन है, डोनाल्ड ट्रंप ने क्या स्टेटमेंट दिया, यही सब पे चर्चाएं हो रही है। सो आप उन चीजों को प्लीज अवॉइड कर दीजिए और आप अपने आप पे पेशेंस रखिए और अपने आप पे भरोसा रखिए। एवरीथिंग विल बी गुड एंड आई होप कि लोग जहां भी फंसे हो वो लोग बाहर निकल पाए। और मैं एक छोटा सा संदेश देना चाहता हूं इस वीडियो को थ्रू कि नेताजी आपके लिए कितना रिस्पॉन्सिबल है। थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर काइंड पेशेंस एंड intention was not to humiliate anyone and thank you so very much. Keep sharing, keep loving. Bye bye, good night, sabah khair, all the best.